भगवान झुलेलाल मंदिरात चक्क पाकिस्तानच्या सिंध प्रांतातील झुलेलाल मंदिरात गेल्या एक हजारपेक्षा जास्त वर्षांपासून अखंड तेवत असलेली ज्योत दाखल झाली असून सिंधी बांधवांनी पवित्र ज्योतीच्या दर्शनासाठी आज शिर्डीतील श्री साई झुलेलाल मंदिरात मोठी गर्दी केली होती गेल्या एक हजारपेक्षा जास्त वर्षांपासून पाकिस्तान येथील सिंध प्रांतातील गोठ येथील श्री भगवान झुलेलाल मंदिरात पवित्र ज्योत अखंडपणे तेवत असून तेथून सुमारे शंभर वर्षांपूर्वी उल्हासनगर येथील सिंधी बांधवांनी ही ज्योत पाकिस्तान येथे जाऊन उल्हासनगर येथील भगवान झुलेलाल मंदिरात आणली होती आणि त्यानंतर शिर्डीतील सिंधी समाज साई झुलेलाल ट्रस्टचे पदाधिकारी असलेले गोपीचंद फुंदवानी गोविंद गरुड रमेश प्रेमानी विजय ग्वालानी यांनी उल्हासनगर येथून शिर्डीच्या भगवान झुलेलाल मंदिरात ही ज्योत आणली असून सिंध प्रांत उल्हासनगर आणि त्यानंतर आता साईंच्या नगरीतील भगवान झुलेलाल मंदिरात ही ज्योत आता भाविकांना दर्शनासाठी उपलब्ध असून भाविकांनी या पवित्र ज्योतीच्या दर्शनाचा लाभ घेण्याचं आवाहन सिंधी बांधवांकडून करण्यात आलंय ही ज्योत चार चाकी वाहनानं शिर्डीत येता शिर्डीतील सिंधी बांधवांनी मोठ्या भक्तिमय वातावरणात स्वागत करत फटाक्यांची आतिषबाजी केली आणि महिला भाविकांनी फुलांची उधळण करत भगवान झुलेलाल यांच्या नावाचा जय जयकार करत ज्योत मंदिरात विराजमान केली यावेळी मोठ्या संख्येनं उपस्थित सिंधी बांधवांनी मनोभावी ज्योतचं दर्शन घेतलंय जय झूलला सभी सिंधी समाज को तो ये संदेशा देते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमारे चालिया साहब नगर पाँच से जो जगह के हम लोग शिरडी लेके आए हैं पूरे सिंधी समाज में जैसा ये जोत जग रहा है उनमें भी मन में जोत जगती रहे और उनको भी विश्वास होए कि जो जग रही है और ये जो जोत हम लोग लेके आए हैं नगर चालिया साहब से ये जोत एक्चुअली हमारे सिंध पाकिस्तान पीरकोट एक गांव पीरकोट नाम का गांव है जहां से सौ साल पहले नगर कालिया साहब पे ये जोत आई थी वही जोत हम लोग जोत से जोत जगा के लेके आए हैं और हम मन कामना करते हैं कि ये जोत हजारों साल चलती रहेगी अखंड जोत शक्ति रहेगी हमारे सिंधी समाज पूरे आके इसकी सेवा करेंगे और इसको संभालेंगे हमारी जो नई पीढ़ी आने वाली है उनको भी ये संदेश है कि ये ज्योत और झूललाल मंदिर को आके संभाले और आगे दर्शन करें और अपना मनोकामना पूरी करें और सबके घर के अंदर भंडार भरते रहे सुख रहे झूल असां शिरडीअ मां चार ट्रस्टी उल्हासनगर वियासीं चालीहे साहिब ट्रस्ट तां जोत सां जोति जॻाए करे असां शिरडीअ में खणी आया आहियूं इहा जोति असल में पाकिस्तान सिंध पीर गोठ मां उल्हासनगर में सौ साल पहिरियों आई हुई ऐं इहा जोति हिकु हज़ार पंजहतरि साल खां पाकिस्तान सिंध में चली जागृत आहे ऐं इहा जोति हमेशह असांजे शिरडी झूलेलाल मंदर में हमेशह जागृत रहंदी इच्छा पूर्ति जोति आहे जय झूलेलाल झूलेलाल मंदिर ते हमने एक जोत लाया है जो कि पाकिस्तान में जोत है ये जोत जो ये जागृत जोत जैसे बाबा की धोनी है बाबा की जो जागृत है वैसे ही ये पूर्ति जोत हमने पाकिस्तान की जोत है जो एक हजार पचहत्तर साल पुरानी जोत जो कि आज उल्लासनगर में जागृत है सौ साल से उसे हमने आज शिरडी में स्थापित किया है जिसके दर्शन सभी लोग ले और इच्छापूर्ति जोत का पूरा लुक ले और 100 परसेंट इच्छा पूर्ति करेंगे इस विश्वास से इनके दर्शन करने के लिए शिरडी में साई बाबा की शिरडी में झूले मंदिर में दर्शन करने के लिए गए जय झूल जय झूल साई शिरडी जोत असा उल्लासनगर में खड़ी आया हूँ या जोत पाकिस्तान के पीर गोट की असल में इच्छापूर्ति जोत है जेका बि सिंधी उल्हासनगर नथा वञी सघनि पीर रोड नथा वञी सघनि पाकिस्तान में आहे पीर रोट इहा झूलेलाल ई जोति हिकु हज़ार साल पुरानी आहे इन इन ई जोति ताईं असां सिंधी ॿ सौ वठां वधो वठा जिते किथे इन जोत जा जेके बि दर्शन करणा हुजनि असांजे शिरडी में जॾहिं बि अचनि त हिते दर्शन करण पंहिंजी हर इच्छा पूरी करे था सघनि इन गैरंटी आहे सौ टका ऐं बाक़ाइदा लाल साईं जोत हर बात हर किन्हीं मनोकामना पूर्ण करनी इन ऐसा है पूरो पूरो विश्वास है इन्हें कि करें जितना भी अच्छा शिरडी लाल सही है इन मंदिर में दर्शन करो ऐसा इच्छा पूरी जोड़ दूँगी। प्रतिनिधि प्रशांत अग्रवाल सह सुवर्णातक टेस साइन न्यूज़ शिरडी